अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम करता हूँ आपको एक्ज़ॉटिक बर्ड्स लवर में। दोस्तों, आज का टॉपिक है हमारा कैल्शियम के फ़ायदे और नुकसानात। बहुत से लोग यही समझते हैं कि कैल्शियम के सिर्फ फ़वाइद ही हैं, नुकसानात बिल्कुल नहीं हैं। ये बिल्कुल गलत है। तो इस पे आज मज़ीद डिटेल में हम बात करेंगे, इनके फ़ायदे क्या हैं, कैल्शियम के और नुकसानात क्या हैं। डिटेल में जाने से पहले मैं अपने नए आने वाले तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट करता हूँ इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकॉन को प्रेस करें ताकि आपको नए आने वाली वीडियो टाइमली मिल सकें। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक, शेयर, कमेंट लाजमी करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो चलें दोस्तों, मैं अपने टॉपिक की तरफ चलता हूँ। दोस्तों, बहुत से लास्ट वीडियो में मैंने आपको ये कैल्शियम दिखाए थे और बताया था कि आप ये कैल्शियम बहुत ही अच्छे हैं। अगर आप के पास बर्ड्स कम हैं, क्वांटिटी 1 से लेकर 10 पेयर तक है, तो आपके लिए ये कैल्शियम बहुत ही अच्छे हैं, सस्ते हैं और इनका रिज़ल्ट भी बहुत अच्छा है। कोई भी बर्ड्स है आपके पास, बर्जरी है, चाहे उसमें कॉकटेल है, चाहे रिंग नेक है, चाहे लव बर्ड है, तो आप ये तीनों कैल्शियम उनको दे सकते हैं अच्छी क्वांटिटी में। तो सबसे पहले फ़ायदे की तरफ आते हैं। इनका फ़ायदा क्या है कैल्शियम का? बर्ड्स को क्यों कैल्शियम दिया जाता है? बर्ड्स को क्योंकि जब फीमेल्स एग लेइंग करती है तो उसकी जिस्म का सारा कैल्शियम वो एग्स में निकल जाता है। तो नेक्स्ट टाइम उसको ब्रीड करने के लिए कैल्शियम की ज़रूरत होती है। तो इसलिए हम बर्ड्स को कैल्शियम देते हैं ताकि उसकी हड्डियाँ, उसकी बोन्स वीक ना हो, वो और अच्छी से अच्छी ब्रीड करे और हेल्दी ब्रीड करे ताकि उसके आने वाले बेबी नेक्स्ट अच्छी ब्रीड हमें दे सकें। इसलिए कैल्शियम इस्तेमाल किया जाता है। और नुकसान इसका ये है कि बहुत से लोगों को इस चीज़ का आइडिया नहीं होता कि कैल्शियम कितनी क्वांटिटी में देना है। वो बहुत सी ज़्यादा मिक़दार में अपने बर्ड्स को कैल्शियम देते हैं, जिसकी वजह से जब उनकी फ़ीमेल एग लेइंग करती है और वो अपना क्लच कंप्लीट करती है और हैचिंग टाइम कंप्लीट कर लेती है, लेकिन फिर भी अंडों में से बेबी नहीं निकलते, अंडे ख़राब हो जाते हैं। और उसकी वजह सबसे बड़ी ये है कि एग शेल बहुत ही स्ट्रॉन्ग हो जाता है, क्योंकि बच्चे वीक होते हैं, वो शेल को तोड़ नहीं सकते। कैल्शियम की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा होती है और बच्चे अंडों के अंदर ही मर जाते हैं, जिसे हम डेड शेल कहते हैं। तो इसके लिए मैं आपको सिंपल एक फार्मूला बताऊंगा। ये तीनों चीज़ें आपके सामने हैं और आपने करना क्या है कि आपने, अगर आपके पास एक बर्जी पेयर है या एक लव बर्ड पेयर है, एक कॉकटेल है या एक रिंग नेक है, तो एक पेयर के लिए आपको कितनी क्वांटिटी दरकार है एक ब्रीडिंग के लिए। सबसे पहले आ जाते हैं इस कैल्शियम की तरफ। ये कैल्शियम मार्केट में बहुत ही सस्ता है, 20 रुपये का आपको एक ब्लॉक मिल जाता है और एक ब्रीडिंग में आपको ये एक ब्लॉक काफ़ी है। ये इसका साइज़ है। एक ब्रीडिंग में आपको सिर्फ ये एक ब्लॉक अपने बर्ड्स को देना है, इससे ज़्यादा नहीं देना एक पेयर को। नेक्स्ट आ जाते हैं, ये कैल्शियम पी सिरप है, ये 110 ml है। आपने एक ब्रीडिंग में एक सिरप इस्तेमाल करवाना है। उसमें आपको 5 एग आएँ, 6 एग आएँ, 7 एग आएँ, जितने भी बेबी आएँ इनफ है। और नेक्स्ट आ जाता है कटल फिश बोन। कटल फिश बोन एक नेचुरल है कैल्शियम, तो उसके लिए आपको इतनी क्वांटिटी काफ़ी है, क्योंकि ये नेचुरल कैल्शियम है, तो इसके लिए इतना पीस। जी दोस्तों, ये पीस आपके लिए एक ब्रीडिंग के लिए इतना पीस काफ़ी है एक पेयर के लिए। इससे ज़्यादा क्वांटिटी में अपने बर्ड्स को कैल्शियम ना दें, क्योंकि उनकी डेड शेल का इशू आएगा आपको वरना। और आपको मैं ये सिरप के बारे में बता देता हूँ कि आपने कितनी क्वांटिटी में देना है। ये सिरप आप उसके एग फूड में भी शामिल कर सकते हैं, इनके पानी पीने के पानी में भी शामिल कर सकते हैं, और जो आप सॉफ्ट फूड दे रहे हैं उसमें आप 1 चम्मच, यानी अगर एक पेयर है तो उसका चम्मच का हाफ़ चम्मच वो सॉफ्ट फूड में या पानी में मिला दें 2 दिन के बाद। यानी कि हर तीसरे दिन आपने हाफ़ चम्मच ये अपने बर्ड्स को देना है, एक पेयर को पानी में मिला के या सॉफ्ट फूड में,
या जो आप ग्रीन वेजिटेबल्स दे रहे हैं उसमें मिला के। तो उम्मीद करता हूँ आप सबको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट लाजम करें। और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको मज़ीद कैल्शियम किस तरीके से, किस तरह किन किन वेजिटेबल से, किन फूड से हम कैल्शियम हासिल कर सकते हैं, इस टॉपिक पे वीडियो बनाऊंगा इंशाल्लाह। और आपके साथ शेयर करूंगा कि किन वेजिटेबल में कैल्शियम है और किन फूड में कैल्शियम है, जो नेचुरल सोर्स ऑफ कैल्शियम है। तो इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करूंगा। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इस वीडियो को कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। नेक्स्ट वीडियो के लिए अल्लाह हाफिज़।